भाई दहेज सुन लो, दहेज। दूल्हा बेल्डर है, बेल्डर बेल्डिंग का काम करता है दूल्हा। दहेज सुनो, एक हैमर मशीन, एक ग्राइंडर मशीन, एक कटर मशीन, एक वाटर प्रूफ, एक बेल्डिंग मशीन, एक कटर ग्राइंडर और सुराग मारने वाली मशीन, संडासी, छेनी, हथौड़ा और चापन मिली है। ठिया मिला है 20 किलो के 5 बाट, 10 किलो के 6 बाट और 5 किलो के 5 बाट। और भैया तराजू मिला, कांटा बड़ा वाला इलेक्ट्रॉनिक कांटा दिया है। और भैया ऑर्डर मिले काम के बहुत बड़े, और लोहा मिला है, मुंह भर भर के लोहा दिया है टाटा का, और उसका अपोलो का पाइप दिए हैं, सरिया दिया है। और लोंडे को